वालेकुम वर्स, क्या हाल है? सब ठीक है। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। वर्स, आज मैं चिकन मकरोनी कबाब बना रही हूँ, तो आप मेरे वीडियो को फुल वॉच करें ताकि आपको समझ आ सके कि ये चिकन मकरोनी कबाब मैं किस तरीके से बनाती हूँ। तो इसके लिए तो सबसे पहले मैंने चिकन लिया हुआ है तकरीबन 400 ग्राम के करीब। इसको मैंने बॉईल कर दिया। बॉईल करने के दौरान इसमें गरम मसाला, लहसुन और नमक डाला था। ये अच्छी तरह बॉईल हो गया। तकरीबन 3 मैंने छोटे आलू लिए हुए, इसको भी बॉईल कर दिया। मकरोनी मैंने ली, इसको भी पहले से मैंने बॉईल कर दिया। 2 अंडों की ज़रूरत होगी मुझे। कुटी हुई लाल मिर्च की ज़रूरत होगी 1 चम्मच। लहसुन अदरक पाउडर की ज़रूरत होगी आधा आधा चम्मच। लाल मिर्च का पाउडर मुझे चाहिए 1 चम्मच। काली मिर्च का पाउडर चाहिए आधा चम्मच। चाट मसाला चाहिए आधा चम्मच। आधा चम्मच करीब मुझे नमक चाहिए और ब्रेड क्रम्ब की ज़रूरत होगी। तो सबसे पहले मैंने एक बॉल पकड़ा, इसमें मैं ये चिकन के रेशे रेशे कर दूंगी इस तरीके से। चिकन आप इसमें अपनी मर्ज़ी से डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो चिकन को मैंने रेशा रेशा कर दिया। इसमें अब मैं ये मकरोनी डालूंगी। तकरीबन 300 ग्राम के करीब ये मकरोनी मैंने इसमें डाली। और ये आलू डालूंगी इसमें, इसको भी इस तरीके से करके डालूंगी थोड़ा हाथ की मदद से। आप आलू को कद्दूकश भी कर सकते हैं। तो आलू भी मैंने डाल दिए इसमें। तो इसमें मैं ये मसाले डालूंगी सारे। और उसको अच्छी तरह मिक्स करूंगी हाथ की मदद से। तो इसको मैंने अच्छी तरह मिक्स कर दिया सब चीज़ों को। तो इसको मैं साइड पे रखती हूँ। तभी मैं ये अंडों को इसको तोड़कर इसमें डालूंगी बोल में। तभी अंडों में मैं थोड़ी सी कुटी लाल मिर्च और थोड़ा सा नमक डालूंगी और इसको अच्छी तरह मिक्स करूंगी। तो इसको मैंने अच्छी तरह मिक्स कर दिया। तभी मैं इसके शेप बनाऊंगी। तो हम थोड़ा सा, आपकी मर्जी, आप इसे कोई भी शेप दे सकते हैं। तो मैं तो ये वाला शेप दूंगी। तो मैं इस अंडे में डिप करूंगी और ब्रेड क्रम्ब में मैंने थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च डाल दी। तो हम इस तरह बनाते जाएंगे। तो इस तरह मैं दूसरा शेप भी बनाऊंगी, दूसरा इस तरीके से। तो अंडे में डिप करेंगे, ब्रेड क्रम्ब में, अच्छी तरह इस पे ब्रेड क्रम्ब लगाना है। तो इसी तरह मैं तीसरा भी बनाऊंगी। इसको भी अंडे में डिप किया मैंने। इस तरीके से। आप इसे बना दें, डीप फ्रीज में भी रख सकते हैं बनाकर। तो इसी तरह मैं सारे शेप बनाऊंगी। तो इसको भी हम अंडे में डिप करेंगे और फिर ब्रेड क्रम्ब लगाएंगे इस तरीके से। तो ये सारे शेप मैं बनाकर आपको दिखाती हूँ। तो ये सारे मैंने बना दिए शेप। तो अभी मैं इसको तलूंगी। ऑयल को पहले से मैंने गरम करने के लिए रख दिया। तभी मैं ये कबाब इसमें रखूंगी। दरमियानी आंच पे हम इसे तलेंगे।
तो ये कबाब मैंने कढ़ाई में रख दिए। तो इसको मैं तलूंगी तब तक जब तक अच्छी तरह गोल्डन कलर ना आ जाए। तो ये एक साइड से अच्छी तरह ब्राउन हो गए, गोल्डन सा कलर आ गया। देखिए कितना प्यारा कलर आया है। तो इसकी साइड में चेंज करूंगी। तो इसकी साइड मैंने चेंज कर दिए। इसको भी अच्छी तरह ब्राउन करना है, गोल्डन सा कलर लाना है इसका। तो ये अच्छी तरह ब्राउन हो गए। तो इसको मैं किसी बर्तन में निकालूंगी अभी से, फिर रखते जाएंगे। इस तरह फ्राई हो गए। तो इसी तरह मैं ये बाकी के भी फ्राई करूंगी। तब इसी तरह मैं इसको भी ऑयल में रखूंगी तरीके से। तो ये बिल्कुल तैयार है। तो इसे मैं डिश आउट करके आपको दिखाती हूँ। तो ये मैंने डिश आउट कर दिया। बहुत टेस्टी बने, बहुत मज़े के, बच्चों को बहुत पसंद आते हैं ये। तो अभी मेरी बेटी इसको टेस्ट करेगी। मामा, चिकन मकरोनी कबाब बहुत मज़ेदार है। तो बहुत मज़े के बने। तो आप भी बनाइए और कमेंट में मुझे बताएं कि कैसे बने थे। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करना ना भूलें। खुदा हाफिज़।